So right, so hey guys, what is back to game with a new video. So अभी guys हम लोग Hyundai Creta को लेके जाने वाले ऑफ रोडिंग के लिए। फिर सबसे पहले guys ये नहीं आई है मर्सिडीज, मुझे तो थी ये अपनी Hyundai Creta लेक्स टॉप वेरिएंट, टॉप मॉडल है guys, टॉप मॉडल। भाई सब कुछ है संदूक में मतलब इतनी ज़्यादा ही पड़ी है ना, इतना खतरनाक मैं आपको दिखा रहा हूँ। इस गाड़ी का लुक कुछ ऐसे ही जाता है, मतलब थोड़ा सा लगती है ये मानो ना। लेकिन मैं चलता हूँ भाई को पिकअप करना है मुझे भी अभी। यार अला एक्सीडेंट ओबे भैया मतलब इससे इतनी बिल्ड क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी लगी ना मुझे यार। करने के बाद यार राइड है इधर से नहीं जाते हैं भाई, इधर से जाते हैं बिकॉज ये ऑफ रोडिंग के कार है इसलिए। तो इसके ऊपर मैंने वो सारा ऑफ रोडिंग का लगाया है इसलिए तो दिक्कत नहीं देती ज़्यादा। सबसे पहले मैं खाना चलता खाना खाने के बाद में। और राइड भाई पेट भी फुल हुआ, पैसे भी दे दिए, जाके गाड़ी में अपने बैठ चुके हैं, भी जाके बैठ जाते हैं। भाई गाड़ी को लॉक कर ली थी ऑफ-रोड के लिए उधर जाने में अभी जाना पड़ता है। इससे साइलेंट क्यों बंद करे हो जा बंद। भाई मुझे चाहिए क्या मुझे चाहिए तो दबा देती वापस से क्या बहुत गंदी क्वालिटी थी भाई, बहुत ही ज़्यादा गंदी क्वालिटी है भाई। अरे रास्ते में मैडम जी को लगी अरे तो भाई बहुत ज़्यादा पूरा ऊपर से लेके नीचे तक गाड़ी खत्म है, हाल किया है। आप सोच के बता सकते हो कि मैंने कितना गंदी गाड़ी
भाई मुझे नहीं पता था मैं इतना गंदा सा एक्सीडेंट मैंने कर रहा था, गाड़ी नहीं पलटी के बाद में मैंने उसके लिए इसको ग्राउंड रेडियस भी कम करवाया है। हाँ जो और थोड़ा सा कर देते हैं ग्राउंड, थोड़ा सा रहने देंगे। अभी भी पलटे तो भाई क्या करूँ यार, मैं अभी बहुत ही छोटा सा हो रहा है। थार की तो नहीं है, जोड़ा अरे ये तो कुछ तो बैटरी है। फर्स्ट टाइम किसी वैसे गाड़ी में बैटरी देखी है और मुझे नहीं पता था किस गाड़ी में, BMW में तो नहीं है, कोई भी गाड़ी में नहीं है, सिर्फ एक ही गाड़ी है, मुझे पता नहीं। पर मैंने BMW में तो नहीं इतनी बार देखा है, मुझे पता है। एक सेकंड तार सी है देख लेते टायर के कितना तक आएगा, फुल नीचे करवा देगा तो भाई जम देख रहे हैं गाड़ी की, ये बजी पीछे से गाड़ी को नचा रहा था। कुछ नहीं कम करवाई है तो फिर मेरी गाड़ी बहुत गंदी दिखाएगी। सिंपली बता देता हूँ नॉर्मल पास्ट टेंस में कि मैं मेरी गाड़ी रिपेयर नहीं करवा रहा, थोड़ा सा मतलब कितने तक खर्चा जाएगा वही देख रहा हूँ सिर्फ ना, बस नहीं ब्रो अपनी रियल गाड़ी में करवाएंगे। चलो टैटू ब्रो अभी देखिए, लेस बस ऐसे कहते हैं, गाड़ी नहीं पलटेगी वैसे ब्रेक खींच लेते हैं। चलो थार देखते हैं। टेस्ला मस्त से 50 लाख तक जा रही है, 50 लाख 3000 84 12 लाख नहीं, 12 लाख तो नहीं लग रहे, 12 करोड़। दिस तो पुलिस ऑफिशियल में is from the सॉरी जो तो नहीं है, कुछ तो लिखा है चाइनीज में। हाँ यही तो चाहिए। अरे बाप रे बाप इतनी महंगी। 8 यही है BMW। गाइस मैंने बोला था ना उस दिन मैंने देखी जो BMW यही है। अच्छा भाई मुझे ये वाली पसंद है, मतलब इसका सेक्सी लुक देख रहे हो क्या। रुको मैं आपको गाड़ी दिखाता हूँ। ये BMW कौन सी है, WD या फिर B था, इसके भी तो अंदर से बहुत अच्छे है भाई। मुझे BMW के कार्स बहुत पसंद है, स्पेशली तो यही
मर्सिडीज इंटीरियर सनरूफ में बड़ी है। वैसे बेंटली भी कम नहीं है मेरे हिसाब से। बेंटली नहीं, इंटीरियर बेकार। मुझे सबसे ज़्यादा मर्सिडीज पसंद आई। फिलहाल अभी हम लोग खरीदे 5000 तक की गाड़ी। वैसे तो मुझे तो नहीं चाहिए इतनी भी, मैं क्या इज्जत गिर गई है मेरी, तब भी ले रहे हैं। इसी फालतू गाड़ियों का कलेक्शन करते हैं। बोलूँ मैंने सबसे महंगी कार ली थी ना, वो ली थी मैंने किधर गई, सबसे फर्स्ट में मेरी सबसे फर्स्ट कार है, वो भी गेम ने दी थी। देख रहे हो, इससे अल्टो है। अल्टो ले क्या, ये लेंगे 25,000 प्लस 25,000 50,000 जाएगा। 50,000 प्लस 80,000, 50,000 प्लस 80,000 1,30,000। बाप रे, 2,30,000 4,80,000 जा रहा है मेरा नहीं जाएगा आगे तक। ये मेरे हिसाब से ज़्यादा ही कुछ क्रॉस कर रहा है। नेक्स्ट कर ये वाली लुक, क्या बोलते हो गाइस, ठीक है। 300 की तो है बस, और अपने पास दिखवा देंगे, देखते हैं, पता नहीं। 1 week 25 कम है, वही कम है। मिल गया 25 2 weeks 25 3 weeks 2 भाई। अच्छा अरे इतनी जल्दी तो नहीं लेंगे, और लेंगे तो भी अच्छी कंडीशन, मेरे को बेकार कंडीशन चले गए। इस साइड जाए या फिर उस साइड, फिर बाद में जाते हो उस साइड। और रास्ता दे यार था, वो एक बार बाद में लगा बस ठीक से तो कौन सी जा रहे हैं। पहली बार हम लोग ले रहे हैं तो महंगी नहीं ले सकते, बाप रे हो जाएगा। जो कार उससे आगे ये वाली कार ले ले, ओके 300 है, मैं ले लूँगा। फिर उसके बाद मुझे पसंद आई थी मर्सिडीज। एक बताऊँ ये मुझे क्यों पसंद आई थी, बिकॉज इसका लुक, इंटीरियर, सनरूफ और लुक वगैरह। और ये गाड़ी तो एलविश भाई के पास भी है, मतलब एलविश यादव के पास भी है। और राइट, जब कैश आएगी ना, जब डायमंड वगैरह ज़्यादा हो जाएंगे ना और खर्च करने को आएंगे ना, तो हम लोग सच्ची बता रहा हूँ यही गाड़ी लेंगे। ज़्यादा डायमंड है तो यही, मुझे इसका इंटीरियर वगैरह स्पेशली एलविश यादव ने लिया ना, इसलिए नहीं लेता। ये भी फालतू गाड़ियाँ मैंने तो मतलब इंटीरियर वगैरह अच्छा था, सिर्फ उसके लिए ना। कुछ तो भगने वाली कार होगी इसका। वैसे अगर मेरे बजट में हुआ था कौन सी कार, सारे बजट में है, मतलब मैं समझा देता हूँ। पहली बजट में कार आ रही है और ये 5,000 की है सिर्फ, भाई इतनी सस्ती। फिर उसके बाद ये और फिर ये भी और ये भी आ रही है वैसे 350। हाँ बजट में ये भी अरे
ये थोड़ी सी बजट के बाहर है, तब भी हो जाएगी। ये भी है उसमें क्या, ये भी, ये भी, ये भी, इतने तक, ये भी, और फिर उसके बाद में ये भी ठीक। तक भाई अपनी गाड़ियों का कलेक्शन इधर तक मेरे हिसाब से हम लोग ले सकते हैं। बिकॉज इस गाड़ी के आगे मत कुछ बोलना, बिकॉज ये सारी गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। देख रहे हो, हाँ इधर से ये सस्ती है थार तक, इधर तक जो चाहे हम लोग वो ले सकते हैं। इधर तक 2 लाख है, इस गाड़ी सिर्फ 2 लाख की है। लाख नहीं, 20 लाख भाई बहुत है। मेरे हिसाब से इधर तक हम लोग ले सकते हैं, कोई भी ले सकते हैं, जब मर्जी चाहे हम लोग ले सकते हैं, पर पैसे इतने रहने चाहिए। जैसे अभी मैंने इतनी महंगी कार्स बताई है, ले सकते हैं, मुझे कुछ नहीं करना, ले सकते हैं, सिर्फ रिसर्च करके इससे तो पैसा मिलता है। चलो डालेंगे इतना ज़्यादा, मतलब आपको बता सकते हैं। थोड़ा सा चढ़ाएंगे नहीं क्या, चलो इसके ऊपर मैप की जरूरत तो थोड़ा सा चढ़ा देंगे। अरे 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 बाप रे बाप रे बाप रे, कैसा यार, चढ़ जाएगा आराम से, मुझे ब्रेक नहीं लगेगा। चोट लगी मुझे, आप जल्दी से उनको तो करवा दो, ब्लॉक नहीं बोलेंगे रियल लाइफ, इन रियल लाइफ मैं सच कह रहा हूँ, देंगे जस्ट फोन के आपको खासियत तो इसका करना है ना, तो ये मैं आपसे नेक्स्ट में तो क्लिप बाय, टाटा गाइस।